वेलकम टू द चैनल। आप सब कैसे हैं? ज़रूर अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। और प्लीज़ इसको इग्नोर कर दीजिए क्योंकि ये साड़ी मेरी बेटी के चॉकलेट है। तो आज बहुत दिनों बाद आ गई हूँ आप लोगों को एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेके। आज है स्नीजिंग चैलेंज। तो पता नहीं कितने स्नीजिंग होगा, तो पिछले बार कोशिश किया पर नहीं हुआ, तो आज फिर से आ गई हूँ कोशिश करने के लिए। तो चलिए देखते हैं। स्नीजिंग करते करते सर्दी आ गया और साथ में पसीना। तो आप लोगों को कैसे लगा प्लीज़ बताइए। और जो भी न्यू है चैनल के लिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, तो एक लाइक भी करिए। और कैसे लगा प्लीज़ कमेंट करके बोलिए। आज के लिए इतना है, टाटा बाय बाय। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ।